पावर जाग जाए, मैं इनके जैसा हीरो बनूंगा। हाँ, हा, हा। माफ करना बच्चे, ये मुमकिन नहीं है। अगर रिसर्च की माने तो ये बात तो पक्की है कि आपके बेटे में कोई पावर नहीं आने वाली। मॉम, क्या मैं ऐसा बन सकता हूँ? सॉरी सुकु, मुझे माफ कर दो। मैं ये बात नहीं सुनना चाहता था मॉम। उस वक्त काश आपने कहा होता कि तुम एक हीरो बन सकते हो।